हेलो दोस्तों, हमारे ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर आपका हार्दिक स्वागत करते हैं, मोस्ट वेलकम करते हैं। तो हम बात करने वाले हैं चंडीगढ़ हाउसिंग बोर्ड की जो टाइपिंग टेस्ट है उसके सभी डाउट क्लियर करते हैं। आज तक के जितने भी डाउट हमारे तक पहुंच चुके हैं उन सभी के डाउट जो हैं इस वीडियो में क्लियर हो जाएंगे और नेक्स्ट वीडियो में जो आप अपने डाउट है रख देना और नेक्स्ट वीडियो में वो डाउट भी क्लियर हो जाएंगे। तो अब तक हमारे साथ 102 बच्चे जुड़ चुके हैं जिन्होंने हम पे विश्वास जताया है और हमसे टाइपिंग मटेरियल लिया है। तो आप में से भी कोई बच्चा जो टाइपिंग मटेरियल लेना चाहता हो, है ना, अभी तक तो देखो यही है कि आपके एग्ज़ाम में स्प्रेडशीट वाले पैटर्न आना चाहिए, क्योंकि तुम्हारे नोटिफिकेशन में लिखा हुआ है। मैंने डिपार्टमेंट के कई लोगों से भी बात की है तो उनका मानना भी यही है कि आपके स्प्रेडशीट वाला मैटर आएगा, सीपीटी होगा, आई होप। बाकी जो रोल नंबर आएगा उसके बाद ही सब कुछ डिसाइड हो पाएगा, परंतु आपको अपनी तैयारी करके जानी पड़ेगी, क्योंकि नोटिफिकेशन में लास्ट वीडियो में मैंने साफ साफ दिखा दिया था कि नोटिफिकेशन में लिखा हुआ है कि स्प्रेडशीट और टाइपिंग 35 की स्पीड से होनी चाहिए। दोनों के लिए आपको 10-10 मिनट का टाइम मिलेगा। सबसे पहले काफ़ी बच्चों के ये डाउट आ रहे थे कि टाइम कितना होगा, तो 10 मिनट का जो है टाइम होगा, ठीक है। और काफ़ी बच्चे जो हैंडीकैप्ड बच्चे हैं वो हमसे पूछ रहे थे कि हैंडीकैप्ड के लिए क्या होता है, तो हैंडीकैप्ड के लिए बता दूं तो उनके लिए 15 मिनट का टाइम होता है। 15 मिनट का टाइम जो होता है वो हैंडीकैप कैंडिडेट के लिए होता है 15 मिनट का टाइम। 5 मिनट उसे एक्स्ट्रा मिलते हैं, हर पेपर में उसे 5 मिनट एक्स्ट्रा मिलेंगे, बेशक वो स्प्रेडशीट वाला हो, बेशक वो इसका हो, ठीक है। स्क्राइब नहीं मिलता है, टाइपिंग के लिए स्क्राइब जो है वो नहीं मिलता है, ठीक है। उसके बाद जो मैं आपको फॉर्मूला जो एडमिन में था उसके फॉर्मूला की यदि मैं आपसे डिस्कस करूं तो वो फॉर्मूला क्या था, ये मैं आपको पिछला जो एडमिनिस्ट्रेशन वाला एग्ज़ाम हुआ था उसके फॉर्मूले का जो रोल नंबर पे आया था, ठीक है, किस पे आया था, वो रोल नंबर पे आया था। देखो यदि ये सीधा हो सकता है तो अपन बात करते हैं इस पे। ये हो सकता है आपको दिख रहा हो सकता है आपको ना भी दिख रहा हो, ठीक है। तो इसमें आपको इसकी क्वालिटी थोड़ी डाउन है, तो हाँ दिख रहा है काफ़ी कुछ इसमें। यदि आप समझना चाहो तो क्वालिटी अच्छी करके इसको देख लेना, तुम्हारे काम की चीज़ है। ये किसी बच्चे का रोल नंबर है जो चंडीगढ़ एडमिनिस्ट्रेटिव डिपार्टमेंट का लास्ट ईयर एग्ज़ाम हुआ था, उसका टाइपिंग टेस्ट है। टाइपिंग टेस्ट ऑन कंप्यूटर ओनली क्वालिफाइंग टेस्ट। ये टेस्ट क्वालिफाई नेचर का था तो आपका भी क्वालिफाई नेचर का ही होगा, आपके मार्क्स जो हैं इसमें ऐड नहीं होंगे, ठीक है। नो मार्क्स वेटेज फॉर 10 मिनट्स। 10 मिनट का ये कह रहा है तुम्हें टाइम मिलेगा, 10 मिनट का टाइम मिलेगा और 35 वर्ड पर मिनट आपकी स्पीड होनी चाहिए। द क्राइटेरिया फॉर एवोल्यूशन ऑफ टाइपिंग आंसर शीट इज एज अंडर। नेट स्पीड कैसे बनेगी, वो कह रहा है नेट स्पीड कैसे बनेगी, नंबर ऑफ स्ट्रोक 5 स्ट्रोक पर वर्ड, 5 स्ट्रोक पर वर्ड। देखना मेरी बात को सुनना, अब मैं क्या कहना चाह रहा हूं। मान लो कि आपने लिखा, ये वर्ड लिख दिया, कैंडिडेट प्योरली ऑन प्रोविजनल बेसिस, इतना वर्ड लिखा, तो ये हो गया 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 मान लेते हैं, मान लो विद स्पेस है, ये विद स्पेस 35 की स्ट्रोक है, 35 की स्ट्रोक है। 35 की स्ट्रोक का मतलब हो गया 7 वर्ड्स। कितने वर्ड्स हो गए, 7 वर्ड्स। बात समझ आ रही है। मान लो ये कह रहा है अभी 5 स्ट्रोक पर वर्ड माने जाएंगे, 5 स्ट्रोक पर वर्ड माने जाएंगे, इनटू 10 टाइम कर देंगे, माइनस मिस्टेक कर देंगे, कंबाइंड। एग्जाम्पल कहता है मान लो आपने 2400 की स्ट्रोक लगाए, 2400 की स्ट्रोक लगाए, 2400 की स्ट्रोक लगाए, इसको 5 से भाग करोगे तो ये हो गया 480। 480 को 10 से भाग कर दोगे, 10 टाइम्स है, 10 से भाग कर दोगे तो आपकी स्पीड बन जाती है 48 वर्ड पर मिनट आपकी स्पीड बन जाती है 48 की। और मान लो कि आपने 10 गलतियां कर दी, मान लो आपने कितनी गलतियां कर दी, 10 गलतियां कर दी, तो 10 गलतियां कर दी तो आपकी स्पीड कितने की रह जाएगी, 38 की रह जाएगी। बात समझ आ रही है। अब देखो जो इसमें जो एडमिन वाला पेपर हुआ था उसमें जो एरर काउंट हुई थी वो कैसे हुई थी, सुन लो। मान लो आपने लिखा दैट,
अब दैट में कोई भी गलती होगी, डैट में किसी भी प्रकार की गलती होगी तो वो एक गलती मानी जाएगी बस, समझ रहे हो। दैट लिखते टाइम आपसे कोई भी टी बड़ा लिख गया, ए नहीं लिखा गया, ए की जगह एस लिखा गया, ए की जगह डी लिखा गया, टी 2 बार लिखा गया, तो आपकी एक गलती मानी जाएगी। अच्छा, कई बच्चों का ये पूछना था कि यदि हमने कुछ गलत लिख दिया तो बैक स्पेस दबा के क्या उसको सही कर सकते हैं? पूरे चांस है आप उसको सही कर सकते हो, समझ गए। 99.99% चांस है कर सकते हो, बाकी रोल नंबर पे लिखा हुआ आएगा जो कुछ है। अब जैसे इसमें क्या था कि डॉट के बाद 2 स्पेस देने थे, इस पेपर में क्या था, डॉट के बाद 2 स्पेस देने थे, परंतु जो पैराग्राफ था ना उसमें दिख रहा था कि डॉट के बाद 2 स्पेस हैं। इसकी चिंता किसी को नहीं करनी कि डॉट के बाद, कोमा के बाद, क्वेश्चन मार्क के बाद, एंटर के बाद कितने स्पेस देने, वो आपको पैराग्राफ के अंदर दिख रहे होंगे, ठीक है। पैराग्राफ के अंदर जो है वो आपको दिख रहे होंगे, ठीक है। और काफ़ी बच्चों ने कमेंट कर रखा था कि सर हमें पीडीएफ मिलेगी कैसे, हमें मटेरियल मिलेगा कैसे, तो वो मिलेगा 70 624 69779, इस पे व्हाट्सएप करके आप अपना जो है टाइपिंग मटेरियल और स्प्रेडशीट मटेरियल जो है वो ले सकते हो, ठीक है। दोनों आप ले सकते हो, 120 रुपये के शायद दोनों हैं, ठीक है, ले सकते हो, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। अब एक बच्चा पूछ रहा था कि जब हम स्पेस दबाएंगे, है ना, तो अपने को एंटर के बाद, डॉट के बाद 2 स्पेस दबाने, तो आपको साफ साफ आपका जो पैराग्राफ आपको शीट मिलेगी वो उस पे साफ साफ दिखेगा। अब एक बच्चा कह रहा था कि क्या मैं पैरा रिपीट कर सकता हूँ? देखो, रिपीट करने का तुम्हें मौका नहीं मिलेगा। जो आपको शीट मिलेगी ना उसमें कम से कम 3000 की स्ट्रोक होंगे। 3000 का मतलब हो गया 60 की स्पीड, और जिसकी 60 की स्पीड आएगी तो उसको क्या रिपीट करना है और क्या कुछ करना है। बस ध्यान रखना, गलतियां कम से कम, जो बच्चा मिनिमम गलतियां करेगा उसका पेपर क्वालिफाई होगा, ठीक है। अब जो भी हमारे पेड बच्चे हैं ना जिन्होंने हमसे मटेरियल ले रखा है, तो पेड बच्चे हैं उनकी लास्ट के जो 10 डेज होंगे, लास्ट के 10 डेज होंगे, उनकी फ्री वर्कशॉप रहेगी। फ्री वर्कशॉप हम लगाएंगे 10 दिन के अंदर अंदर। हम बच्चों को पूरा तैयार करेंगे कि तुम्हें तैयारी कैसे करनी है, कितने घंटे बैठना है, बैठते टाइम क्या पोजीशन रखनी है, फिंगर्स की पोजीशन क्या रखनी है, क्या माइंड सेट करना है। जब आपका माहौल, आप एग्जामिनेशन हॉल में जाओगे, खट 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 की आवाज़ आएगी, उस पर कंसंट्रेट कैसे करना है, वो सारी बातें जब आप करते हो तो आपकी फिंगर्स में ब्लड जो है वो सर्कुलेट होना बंद हो जाता है। उसके लिए आपको क्या करना है, वो सारी बातें आपको बताई जाएंगी, ठीक है। लास्ट के 10 डेज में आपकी वर्कशॉप लगेगी डेली लाइव क्लास में, ठीक है, फ्री ऑफ कॉस्ट रहेगी वो, ठीक है। इसके बाद आपके जो भी डाउट रह जाएं, वो भी आप हमें कमेंट करके भी पूछ सकते हो, इस नंबर पे भी व्हाट्सएप करके पूछ सकते हो, ठीक है। और जो बस आपको क्या करना है, ज़्यादा से ज़्यादा टाइम देना है अब, ठीक है। कम से कम मान के चलो डेली के 7 से 8 घंटे आपको प्रैक्टिस करनी है, और कोशिश करो कि घर पे बैठ के प्रैक्टिस ना करो। आसपास कोई लैब है तो लैब में जाके प्रैक्टिस करो, आसपास कोई टाइपिंग सिखाता है तो वहाँ जाके प्रैक्टिस करो, ठीक है। घर पे बैठ के प्रैक्टिस मत करो। कई बच्चे कह रहे हैं कि क्या 20 दिन में टाइपिंग हो सकती है? 100% हो सकती है 20 दिन में टाइपिंग, कोई बड़ी बात नहीं है, पर उसके लिए डेली के 8 घंटे आपको प्रैक्टिस करनी पड़ेगी। और कोशिश ये करो कि आसपास कोई कोचिंग सेंटर है जो टाइपिंग सिखाता है, ठीक है, वहाँ जाके प्रैक्टिस करो, ठीक है। बाय बाय, टेक केयर। ऐसे ही आपके डाउट्स जो हैं लेकर आते रहेंगे। अपना ख्याल रखिएगा। जय हिंद, जय भारत।